नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो अपने पास होंडा सिटी आई वीटेक है, तो इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी का इंजन मिसफायर हो रहा है। तो इस फॉल्ट को ट्रेस करेंगे। प्रॉब्लम छोटा है, लेकिन आपको वायरिंग की समझ होनी चाहिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो एक बार प्रॉब्लम दिखाता हूँ। तो गाड़ी को एक बार अपन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मैं इग्निशन स्विच को ऑन किया, इसका चेक लाइट प्रॉपर आ रही है, साथ में उसका सिक्योरिटी लाइट भी आके प्रॉपर जा रही है। ये ग्रीन वाला है, आके चला गया, मतलब सिस्टम आपका ओके। अभी एक बार स्टार्ट करते हैं। गाड़ी मैंने स्टार्ट किया, इंजन उसका बाहर मिसफायर हो रहा है सिलेंडर, और साथ में चेक लाइट इसमें कंटिन्यूसली ऑन है। इसको गाड़ी स्टार्ट होने के बाद जाना चाहिए, लेकिन फिर भी ये ऑन है। आपको इंजन भी मिसफायर दिखाता हूँ। गाड़ी अपनी स्टार्ट है, लेकिन इंजन थोड़ा ऐसा हिल रहा है। तो इसको एक बार स्कैन करके देखते हैं, क्योंकि इसके अंदर चेक लाइट आ रहे, मतलब गाड़ी में प्रॉब्लम है। इग्निशन स्विच ऑफ करके ऑन करता हूँ, और थिंक टूल मास्टर के ऊपर उसको स्कैन करेंगे। VCI में कनेक्ट कर दिया मैंने। जाएंगे इंटेलिजेंट डायग्नोस में। यहाँ पे बता दिया, इसका विन नंबर के साथ में 2011 मॉडल है। वर्जन सिलेक्ट किया, जाएंगे जनरल में। पूरा उसका डिटेल्स आ गया, CT 2011, इंजन नंबर, विन नंबर, और सीधा अपन इंजन चेक लाइट आ रही है, साथ में उसका इंजन, उसका जो मिसिंग हो रहा है, और सिलेंडर मिसफायर जो बोलते हैं उसको। तो अपन सीधा जाएंगे उसका PGM-FI फ्यूल इग्निशन में, इंजेक्शन ओके करता हूँ। PGM-FI मतलब ECM ही होता है, कुछ जगह पे EMS PCM ऐसा अलग अलग लिख के आता है। रेड ट्रबल कोड करेंगे। तो यहाँ पे जो फॉल्ट कोड शो हो रहा है P0351, नंबर 1 सिलेंडर इग्निशन सर्किट मेल फंक्शन, और ये फॉल्ट कोड करंट में। तो सिलेंडर नंबर 1 का जो मिसफायर का फॉल्ट बता रहा है इसके अंदर, और जो बाकी का जो साथ में प्रॉब्लम है वो ABS से रिलेटेड है, क्योंकि ABS का भी लाइट आ रहा है, वो अलग फॉल्ट है। लेकिन ये सिलेंडर 1 का जो फॉल्ट कोड आ रहा है उसके ऊपर अपन काम करेंगे। तो आपको नंबर 1 सिलेंडर का लोकेशन दिखाता हूँ, साथ में अपन वायरिंग भी चेक करेंगे और फॉल्ट को भी क्लियर करेंगे। और साथ में एक बार मैं फॉल्ट कोड को क्लियर करके भी दिखाता हूँ। क्लियर किया मैंने सक्सेसफुली। रेड ट्रबल कोड वापस करेंगे। तो यहाँ पे सिलेंडर 1 का फॉल्ट कोड शो नहीं हो रहा है, लेकिन जैसा भी मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो ये फॉल्ट कोड वापस आएगा, क्योंकि अभी देखो चेक लाइट उसकी चली गई है। लेकिन अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँगा तो ये फॉल्ट रिपीट आ जाएगा। अभी देखेंगे तो चेक लाइट उधर चली गई है, लेकिन ये अभी वापस रिटर्न आ गई। अब एक बार वापस फॉल्ट को मैं चेक करता हूँ, तो वापस ये सिलेंडर 1 का फॉल्ट कोड दे दिया इसने। तो चेक करते हैं, क्योंकि इस केस में आपको कैसा इलेक्ट्रिक फॉल्ट के साथ में आपको मैकेनिकल भी नॉलेज होना चाहिए। दोनों नॉलेज होएगा, साथ में वायरिंग का भी आपको प्रॉपर नॉलेज रहेगा, तो फॉल्ट आप इजी से पकड़ सकते हैं। तो इग्निशन स्विच को मैं ऑफ करके ऑन करता हूँ। तो ये इंजन के अंदर जो है, इसके अंदर 4 सिलेंडर है इंजन, और इसके अंदर 4 कॉइल है। ये 1 नंबर है, ये 2 नंबर है, ये 3 नंबर है, और ये 4 नंबर है, मतलब 1 2 3 4। तो ये जो फॉल्ट कोड है 1 नंबर का बता रहा था, और मेरे पास ऑलरेडी उसका कॉइल भी डाल के आया था, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ नहीं था।
तो आपको मैं प्रॉब्लम भी दिखाऊंगा और साथ में आपको 2-3 टिप्स और ट्रिक भी बताऊंगा कि फॉल्ट को कैसे डायग्नोस करते हैं। तो गाड़ी को एक बार मैं स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट कर। गाड़ी स्टार्ट किया और अब देखेंगे ना, थोड़ा सा इंजन इसका हिल रहा है, वाइब्रेशन कर रहा है इंजन, और सिलेंडर 1 का फॉल्ट कोड आ रहा है। तो अभी मैं इसका सॉकेट नहीं निकालूंगा, लेकिन आपको मैं इसका ये जो मैंने इधर इसका इधर का वो एक बोल्ट निकाल लिया मैंने, यहाँ पे इसका बोल्ट खोल लिया और मैं कॉइल को ऊपर उठाऊंगा। तो देखेंगे तो इंजन के ऊपर कुछ भी इफेक्ट नहीं हो रहा है, मतलब जो रिस्पांस होना चाहिए वो कुछ भी रिस्पांस नहीं दे रहा है, क्योंकि सॉकेट निकालने के बाद गाड़ी का इंजन वाइब्रेशन होना चाहिए, और लेकिन ये हो नहीं रहा है। सेम मैं आपको सेकंड वाले का भी दिखाऊंगा। सेकंड वाले का भी मैंने बोल्ट खोल लिया। तो अभी देखेंगे कि बंद पड़ने के लिए आ गया और थोड़ा मूव ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। देखो हिल रहा है, आप कैमरा में उतना महसूस नहीं होएगा, लेकिन आवाज़ से आप पता चल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर करंट आ रहा है, टक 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 आवाज़ भी आ रहा है। इसको मैं दबा दी, इंजन साइलेंट, थोड़ा सा कम हो गया वाइब्रेशन। इसको मैं बाहर वापस निकालता हूँ सेकंड को, तो देखो इंजन पूरा काँप रहा है, ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है और साथ में टक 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 आवाज़ भी आ रहा है। लेकिन एक नंबर में देखेंगे, 1 नंबर में तो कुछ भी रिस्पांस नहीं है। ये मैंने निकाला, कोई आवाज़ नहीं है, कुछ नहीं है। तो फर्स्ट अपन इसका जो फर्स्ट नंबर का जो सप्लाई चेक करेंगे कि इसके अंदर 3 वायर है, और 3 वायर के अंदर क्या क्या सप्लाई आता है चेक करते हैं। और आपको साथ में आपको पता नहीं है इसके अंदर क्या वोल्टेज आता है, तो आप दूसरे जो कॉइल के ऊपर भी आप कंपेयर कर सकते हैं सप्लाई को, वो भी आपको मैं बताऊंगा कैसा चेक करने का। तो जो सिलेंडर नंबर 1 का मैंने कॉइल का सॉकेट निकाल दिया, और यहाँ पे मल्टीमीटर को मैंने 20 वोल्ट डीसी पे सेट किया, और जो ब्लैक प्रोब है मैंने निगेटिव में लगा दिया, और रेड प्रोब है मैंने फर्स्ट में लगाऊंगा। यहाँ से यहाँ पे लगा दिया, तो देखेंगे तो यहाँ पे 11.88 मतलब ऑलमोस्ट 12 वोल्ट शो हो रहा है इसके अंदर, मतलब इसके अंदर पावर फीड मतलब पॉजिटिव आ रहा है। अभी सेकंड के लिए, उसके लिए सेकंड वायर में चेक करने के लिए क्या करूँगा, इसका जो रेड प्रोब है मैं पॉजिटिव में लगाऊंगा। पॉजिटिव में रेड प्रोब लगा दिया, और जो ब्लैक प्रोब है मैं यहाँ पे लगाऊंगा सेकंड वाले इसमें। सेकंड में लगा दे तो यहाँ पे भी जो 12 वोल्ट शो हो रहा है, मतलब ये निगेटिव आ रहा है इसके अंदर, क्योंकि मैंने रेड प्रोब पॉजिटिव में लगा दिया और ब्लैक प्रोब मैंने यहाँ पे लगा दिया, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव और सेकंड में निगेटिव। अभी थर्ड में चेक करेंगे, उसके लिए मैं क्या करूँगा, ब्लैक प्रोब में निगेटिव में लगाऊंगा और रेड प्रोब में यहाँ पे लगाऊंगा थर्ड वाले वायर में। तो यहाँ पे लगाया, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो इसके अंदर कोई वोल्टेज शो नहीं हो रहा है, मतलब जो इसमें ट्रिगर भी बोलते हैं या फिर आपको पल्स बोलते हैं या फिर सिग्नल भी बोल सकते हैं। तो इसके अंदर एक जो पल्स या फिर सिग्नल बोलते हैं, सिग्नल यहाँ पे आना चाहिए समथिंग 1.8 1.9 के समथिंग आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई रीडिंग शो नहीं हो रहा है। अभी सेम मैं सेकंड वाले कपलर के अंदर भी चेक करूँगा, सिलेंडर नंबर 2 के उधर। तो मैंने ये जो सेकंड वाला कपलर है, ये फर्स्ट वाला है, फर्स्ट सिलेंडर का, और सेकंड कॉइल का कपलर निकाला, और उसमें अपन थर्ड वायर में चेक करेंगे, क्योंकि उसके अंदर पॉजिटिव और निगेटिव आ रहा है, लेकिन ये थर्ड में सप्लाई नहीं आ रहा था। थर्ड पे लगा दिया मैंने, और यहाँ पे देखेंगे तो 1.9 के आसपास यहाँ पे जो बायस वोल्टेज है ये आ रहा है, मतलब गाड़ी स्टार्ट होने के बाद ईसीएम को भी पता होना चाहिए कि ये काम कर रहा है क्या नहीं, इसलिए एक ईसीएम से ये बायस वोल्टेज आता है कंफर्म करने के लिए। तो ये 1.9 वोल्ट आ रहा है, लेकिन सेम देखेंगे आप फर्स्ट वाले में तो यहाँ पे कुछ भी वोल्टेज शो नहीं हो रहा है। यहाँ पे लगाया मैंने, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो कोई वोल्टेज शो नहीं हो रहा है। इट मीन्स इसके अंदर सप्लाई नहीं आ रहा है। तो
तो फाइनली फॉल्ट मुझे मिल गया कि एक नंबर का जो वायरिंग था यहाँ पे एक्चुअली जो वाइट है, लेकिन ऑलरेडी यहाँ पे मैनिफोल्ड के अंदर से वायरिंग कटा था। यहाँ पे एक दूसरा कलर का वायर जॉइंट मारा था, लेकिन वो भी कटा हुआ था। तो इसको एक बार मैं जॉइंट मारता हूँ और आपको इसके अंदर जो सिग्नल में जो वोल्टेज आता है ECM से वो अपन चेक करेंगे। तो इसको एक बार मैं जॉइन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ बस। तो फाइनली मैंने जो सिग्नल का वायर ब्रेक हुआ था उसको मैंने जॉइन कर दिया। और अभी इसके अंदर अपन सप्लाई चेक करेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो सिग्नल का वोल्टेज नहीं आ रहा था 1.9 के समथिंग। अभी चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो 1.9 आ रहा है, जो पहला एक नंबर कॉइल के अंदर नहीं आ रहा था। तो एक बार अपन चालू करके देखते हैं कि इसका जो सिलेंडर मिसफायर हो रहा था वो चला गया क्या। तो फाइनली सब फिटिंग कर दिया। तो गाड़ी को एक बार स्टार्ट करते हैं। मारो सेल्फ मारो। तो इंजन पूरा स्मूथ हो गया है इसका। देखेंगे आइडलिंग पूरा स्मूथ है। और पहला जो 1 नंबर सिलेंडर है ना, उसका कोड आ रहा था मिसफायर का, और साथ में मिसिंग भी हो रहा था। तो वायरिंग अपन ने रिपेयर कर दिया कॉइल का। और अभी इसको मैं थोड़ा बाहर निकालता हूँ। तो ये देखो हल्का वाइब्रेशन इसका बढ़ गया और यहाँ पर टक टक आवाज़ आ रहा है इग्निशन कॉइल का। ये पहला आवाज़ आता नहीं था। इसको लगाया, इंजन पूरा आइडलिंग में स्मूथ हो गया। और गाड़ी को मैंने स्टार्ट ही रखा हूँ। और यहाँ पे देखेंगे तो कोई चेक लाइट उसकी शो नहीं हो रही है। तो पहले चेक लाइट आती थी। और एक बार फॉल्ट कोड करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो सिलेंडर मिसफायर का जो फॉल्ट कोड आ रहा था सिलेंडर नंबर 1 का, वो चला गया। और ये अलग है क्योंकि इसके अंदर ABS का भी प्रॉब्लम है, ABS मॉड्यूल का। तो अलग फॉल्ट आ रहा है। लेकिन जो अपना मेन प्रॉब्लम था सिलेंडर 1 का वो चला गया। कॉइल इग्निशन कॉइल फर्स्ट 1 नंबर का वायरिंग की वजह से ये प्रॉब्लम आया था मिसफायर का। तो ये प्रॉब्लम अपना सॉल्व हो गया है। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला रहेगा। वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।